अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों, आज की वीडियो में टोयोटा करोला गाड़ी है। इस गाड़ी का मसला ये है कि इसका इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है, और अगर इंजन स्टार्ट हो भी रहा है तो इंजन जो है बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रहा है। वाइब्रेशन है इंजन में बहुत ज़्यादा, और एक्सीलेटर देने से, रेस देने से इंजन की पावर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। बिल्कुल इंजन में पावर ही नहीं है, और गाड़ी जो है रोड पे तो बिल्कुल नहीं चल रही। एक्सीलेटर देने से इंजन बंद हो जाता है। इस तरह नॉर्मल स्टार्ट करने से कुछ स्टार्ट होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंजन वाइब्रेशन कर रहा है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे इसको कि क्या मसला है इस इंजन में, इसको डायग्नोस करेंगे, और इसके बाद इसी वीडियो में हम इसका हल करेंगे, जो कुछ भी हमें करना हुआ इसका। तो अब हम इंजन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका स्विच ऑन किया हमने, तो ये देखें 2,80,000 किलोमीटर चली हुई है गाड़ी। अब इसको मैं स्टार्ट करता हूँ और आप देखें कि किस तरह इसकी स्टार्टिंग है। ये देखें जी, गाड़ी स्टार्ट हुई है, लेकिन इंजन जो है वाइब्रेशन कर रहा है। अभी मैं बाहर से भी दिखाऊंगा, अंदर से भी आप ये देख सकते हैं आरपीएम इसका अप डाउन हो रहा है। और ये भी मैं इसको एक्सीलेटर दूंगा तो देखना बंद हो जाएगा। ये जी, इस तरह इंजन जो है बंद हो जाता है। अब इसको दोबारा से स्टार्ट करते हैं। ये देखें आरपीएम, और फिर गाड़ी बंद हो गई है। तो दोस्तों, अभी इसको मैं आपको बाहर से भी दिखाता हूँ कि इंजन की वाइब्रेशन क्या है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें, ताकि आपको आइंदा नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो है बनाता रहता हूँ। अब जी इसको दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये देखें इसकी स्टार्टिंग का मसला है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। और इसका जो सलफ है वो भी मसला कर रहा है। हाँ, तो ये इस दफ़ा स्टार्ट हो गया है, लेकिन देख सकते हैं आपके कितनी मिसिंग है इसमें। इंजन बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है, ये देखें। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि अगर इंजन में वाइब्रेशन हो तो क्या कुछ चेक करना होता है, और उसमें ज़्यादातर क्या मसला होता है। इस वीडियो में हम मुकम्मल काम करेंगे इंजन का, इसका देखेंगे कि इसको क्या मसला है और क्या कुछ तब्दील करना है, या क्या इसमें हम कर सकते हैं कि ये बिल्कुल ओके हो जाए। तो सबसे पहले तो इस तरह का मसला हो तो इसका जो फ्यूल है, फ्यूल प्रेशर, उसका मसला हो सकता है। स्पार्क प्लग वगैरह का भी होता है मसला अगर गाड़ी मिसिंग करती है। और इंजेक्टर जो होते हैं, फ्यूल इंजेक्टर, उनका भी मसला होता है। इग्निशन कोयलें अगर सही ना हो तो उनका भी मसला होता है। लेकिन ये जो कंडीशन है, जिस तरह आपने देखा है कि एक्सीलेटर देने से जो है गाड़ी बंद हो रही है और मिसिंग है उसमें, तो इस लिहाज से मैं इसमें अब सबसे पहले इसका फ्यूल पंप है जो, उसका प्रेशर चेक करूँगा। मज़ीद उससे पहले मैं आपको ये देखिए अंदर से एक दफ़ा फिर दिखा दूँ कि किस तरह एक्सीलेटर देने से गाड़ी बंद हो रही है, और मिसिंग आपने देख ली है कि कितनी ज़्यादा है। तो ये देखें जी, फुल एक्सीलेटर देने से जो है इंजन पे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। इस टाइम मैंने फुल एक्सीलेटर दे रहा हूँ, लेकिन इंजन के जो आरपीएम है वो बिल्कुल वहीं का वहीं है, और बस इंजन और ज़्यादा मिसिंग कर रहा है। ये देखें जी, आखिरकार बंद हो गया खुद ब खुद, मैंने बंद नहीं किया है। तो बस जी, अब हम इसका स्विच करते हैं ऑफ़। और सबसे पहले अब इसका फ्यूल पंप का जो प्रेशर है वो चेक करूँगा मैं। तो वो आप ये देख सकते हैं कि वो किस जगह पे इसका पाइप होता है। ये जो इसका इंजन का एयर फिल्टर है उसकी बैक साइड पे ये मेन पाइप है। इस पाइप के ऊपर एक क्लम्प लगा हुआ होता है, उसको उतार के तो गेज की मदद से, फ्यूल गेज है मेरे पास, उसकी मदद से हम इसका फ्यूल प्रेशर चेक करेंगे। क्योंकि गेज की मदद से, उसके बगैर आप चेक नहीं कर सकते हैं। अगर अंदाज़ा लगाएं तो वो बाज़-औक़ात सही हो सकता है, बाज़-औक़ात नहीं। लेकिन ये देख सकते हैं कि फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा। तो फ्यूल तो आ रहा है क्योंकि गाड़ी स्टार्ट है। तो जी, हमने इसका पाइप उतारा है, तो उस पाइप को अब हम इस गेज के साथ लगाएंगे तो देखेंगे कि कितना फ्यूल प्रेशर है इसका। अगर फ्यूल पंप जो है वो ख़राब हो तो भी गाड़ी इसी तरह मिसिंग करती है। एक्सीलेटर देने से वो बिल्कुल पावर नहीं पकड़ती है, इंजन स्टार्ट होता है। और ज़्यादातर ये इसका फ्यूल पंप जो है गर्मियों के मौसम में ख़राब होता है, और बाज़ औक़ात जब ज़्यादा गर्म हो जाता है फिर इस तरह की कंडीशन उसमें होती है कि गाड़ी बिल्कुल ही पावर नहीं पकड़ती है।
तो उसको चेक करने के लिए उसका सबसे बेहतरीन तरीका यही है कि फ्यूल गेज जो है वो इस्तेमाल करें। इसी तरह उसको पाइप पे लगा के तो गाड़ी को स्टार्ट करें। ये देखें फ्यूल प्रेशर जो है इस तरह से उसकी जो सुई है वो ऊपर गई है। तो इसका जी फ्यूल पंप जो है टोयोटा गाड़ियों में तकरीबन 3 बार से ऊपर होता है। तो ये आप देख सकते हैं कि इसमें 3 बार से ऊपर ही है। मज़ीद मैं अभी आपको नज़दीक करके दिखाता हूँ। तो फ्यूल प्रेशर जो है इसका वो तकरीबन ठीक है। दोबारा मैंने गाड़ी को स्टार्ट किया है तो देख लें किस तरह मिसिंग कर रही है, और फ्यूल प्रेशर जो है वो इस तरह बिल्कुल ओके है। तो ये तो जैसे जी इसका सबसे पहला स्टेप था। ये देखें अब गाड़ी बंद है और 3 से ऊपर ही है। ठीक है जी, ये तो कन्फर्म हो गया। अब इसके हम फ्यूल इंजेक्टर जो हैं उनको खोलते हैं और देखते हैं कि उनकी क्या कंडीशन है। मेरे ख़्याल से इस तरह की मिसिंग जब है तो अब फ्यूल पंप तो इसका ठीक है, लेकिन इंजेक्टर का मसला हो सकता है। अब हम इसके फ्यूल इंजेक्टर देखते हैं, खोलते हैं उनको। तो उनको जी खोलने का तरीका ये बिल्कुल सामने ही वो लगे हुए हैं मैनीफोल्ड के ऊपर। उसमें 4 इंजेक्टर हैं। 4 सिलेंडर गाड़ी है तो 4 इंजेक्टर हैं। अगर 6 सिलेंडर गाड़ी है या 8 सिलेंडर गाड़ी है तो उसमें उसके सिलेंडरों के हिसाब से ही होंगे। तो जी इसके सबसे पहले हमने ये वायर जो है वो हटाई है। ऊपर इसके स्विच लगे हुए थे इंजेक्टरों के, वो हटा दिए हैं और वायर को एक साइड पे हमने कर दिया। उसके बाद जी इसकी साइडों पे जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डस्ट होती है, उसको पहले से साफ़ कर लेना चाहिए। अगर आप इसको साफ़ नहीं करेंगे, इसी तरह खोल लेंगे तो वो डस्ट जो है इसके जो फ्यूल इंजेक्टर हैं उनके जो सुराख होते हैं वहाँ से वो अंदर जाती है। अंदर जाएगी तो वो डायरेक्ट पिस्टनों के ऊपर गिरती है। तो इस तरह जो है बिल्कुल मुनासिब नहीं है कि वो अंदर गिर के आपके इंजन को ख़राब करें। तो उसको पहले से ही साफ़ कर लेना चाहिए। तो उसके बाद जी इसमें 12 नंबर के 2 बोल्ट्स लगे हुए हैं। उन 2 बोल्ट्स को खोलने के बाद बिल्कुल ये जी इंजेक्टर अब हमारे इस तरह आसानी से बाहर आ जाएंगे। ये एक पतरी है ये जो कि जब हम इसको अभी बाहर निकालेंगे तो ये इसके साथ टच करेगी। इसको पहले से हमने हटा लिया है। तो उसके बाद जी ये देखें आसानी से खींचें उसको, और फ्यूल का जो है प्रेशर वो तो निकलेगा थोड़ा बहुत यहाँ से। तो ये देखें जी ये इसका फ्यूल इंजेक्टर जो है बाहर आ गया है। तो फ्यूल इंजेक्टरों की हालत तो ख़राब ही है जी। अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि आगे से क्या हालत है इनकी। बुरा हाल है इनका। अब सबसे पहले हम इन्हीं को चेक करेंगे, और मैं अब इन इंजेक्टरों को साफ़ करके क्लीन करके इन्हीं को दोबारा से लगाऊंगा और देखते हैं कि हमारा मसला हल होता है कि नहीं। तो ये देखें जी आगे से ये अभी साफ़ करने से पहले हैं, अभी अभी मैंने खोले हैं, आप देख लें। और मैं आपको ये बाद में दिखाऊंगा साफ़ करने के बाद कि किस तरह के होते हैं। ये आगे से बहुत ज़्यादा इनमें कार्बन जो है वो जमा हुआ है। सुराख जो है जहाँ से फ्यूल स्प्रे होता है वो भी तकरीबन बिल्कुल बंद हुए हैं। तो मज़ीद इनको अब हम साफ़ करते हैं और देखते हैं उसके बाद कि क्या नतीजा निकलता है। तो अगर आप इनको तब्दील करना चाहते हैं, आसानी से दस्तयाब हैं, तो इनको तब्दील भी कर सकते हैं आप, क्योंकि गाड़ी 2 लाख से ऊपर चली हुई है, 3 लाख मुकम्मल होने वाला है। तो तब्दील भी कर सकते हैं। बाज़ औक़ात होता है कि बस एक्सपायर हो चुके हैं तो नए लगाने से गाड़ी की पावर और अच्छी हो जाएगी। लेकिन मैं इनको इसी तरह से साफ़ करके तो दोबारा लगाऊंगा। तो देखते हैं कि क्या नतीजा निकलता है। तो सबसे पहले जिनको साफ़ करने का तरीका यही है, कुछ इस तरह से ही कि जो ये बाहर कार्बन जो जमा हुआ है या डस्ट वगैरह या मिट्टी जो जमा हुआ है उसको पहले इस तरह अच्छी तरह से साफ़ करें। आप किसी लोहे के ब्रश से कर सकते हैं तो उससे कर लें। आगे जो सुराख होते हैं उनको और साइडों से। तो अभी मैं इनको साफ़ करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि फिर इनकी क्या लुक है। तो जी ये अब इस तरह से हमारे चारों जो हैं बिल्कुल साफ़ हो चुके हैं। ये देखें सुराख अब बिल्कुल वाज़िया नज़र आ रहे हैं, और पहले बिल्कुल पता ही नहीं था कि सुराख भी हैं इनमें आ गए। तो ये जी क्लीन इनको फ्यूल इंजेक्टरों को क्लीन करने के लिए एक मशीन है, इसका इस्तेमाल करता हूँ मैं। इसमें हमने ये ब्रेक ऑयल जो है इस्तेमाल किया है, ब्रेक ऑयल डाला हुआ है। इससे पहले भी मैंने एक गाड़ी के साफ़ किए थे तो ब्रेक ऑयल का जो कलर है वो बिल्कुल तब्दील हो गया है। तो ये जी इस पर मैंने टाइम सेट किया आधा घंटा। आधे घंटे तक अब इसी में ये रहेंगे इस तरह। और ये मशीन जो है आपको आवाज़ सुनाई दे रही है कि वाइब्रेट कर रही है, और लेज़र सिस्टम है इसमें, उसी की मदद से ये साफ़ होंगे।
इंजेक्टरों को सिर्फ बाहर से साफ़ करने से ये साफ़ नहीं हो जाते हैं, इनको इसी तरह अंदर से भी साफ़ करना ज़रूरी होता है। वो आप किसी भी फ्यूल इंजेक्टर टेस्टर से या क्लीनर से साफ़ करें, साफ़ करना ज़रूरी है, फिर ही इनका रिज़ल्ट सही आता है। तो ये जी हमारा इस तरह से 30 मिनट जो है मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम इंजेक्टरों को निकालते हैं बाहर और देखते हैं कि फिर इनको लगाने का तरीका। तो जी जो मैंने इसमें अभी ये ब्रेक ऑयल डाला था, इसमें ये गर्म हुआ है, काफ़ी गर्म हो जाता है इसमें, तो उसी की मदद से ये साफ़ होते हैं। कुछ वाइब्रेट करता है, कुछ लेज़र सिस्टम है। तो जी ये इस तरह बिल्कुल ओके हो गए हैं हमारे सुराख। बाहर से तो पहले ही साफ़ नज़र आ रहे थे, लेकिन अंदर से भी उम्मीद करते हैं कि अब बिल्कुल ओके हो गए होंगे। तो ये जी इसमें 4 जो है इसकी रबटें होती हैं जो फ्यूल इंजेक्टर के नीचे लगती हैं, इनको भी बड़े ध्यान से लगाना चाहिए। और ये जो पुरानी हैं काफ़ी हार्ड हो चुकी हैं, तो ये हम तब्दील कर रहे हैं। आप भी देख लें, अगर आपकी भी काफ़ी हार्ड हैं तो इनको तब्दील करना मुनासिब है, क्योंकि अगर ये काफ़ी हार्ड हों तो सही अपनी जगह पे बैठती नहीं है और यहाँ से प्रेशर भी लीक होता है, तो फिर भी गाड़ी जो है मिसिंग करती है। और रबड़ की कोई भी चीज़ लगाएं तो उसको ऑयल लगाते हैं। अगर आप कारीगर हैं तो आपको पता होगा। तो इसी तरह अब इसमें ये ऊपर भी रबटें हैं और नीचे भी, दोनों साइडों पर रबटें हैं फ्यूल इंजेक्टरों में। तो इनको हम इंजन ऑयल लगा रहे हैं। इंजन ऑयल लगाने के बाद यही है कि अपनी जगह पे सही तरह से फ़िक्स हो जाते हैं। अगर आप बग़ैर ऑयल के इनको लगाएंगे तो रबटें जो हैं बाज़ात टेढ़ी हो जाती हैं, टेढ़ी लगती हैं या कट भी जाती हैं। तो उसके बाद भी जी फिर फ्यूल लीक होगा, प्रेशर लीक होगा, तो मसला वही रहेगा जो कि ख़तरनाक भी साबित हो सकता है और गाड़ी भी जो है मिसिंग करती रहेगी। तो इस तरह जी तमाम रबटों को ऑयल लगाने के बाद अब हम एक एक करके इनको लगाएंगे। लगाते वक़्त आप इसी तरह मुनासिब है कि अंदर वाला जो है बिल्कुल उसे पहले लगाएं और ऊपर वाली साइड पे उसको पहले फ़िक्स करें। जिस साइड पे ये इसमें रेड कलर का ओ रिंग लगा हुआ है, ये ऊपर वाली साइड है और जो दूसरी साइड है वो नीचे वाली है। तो ऊपर इनको इस तरह फ़िट करने के बाद आराम से इनको आहिस्ता आहिस्ता आप नीचे को फ़ोर्स करें और उनकी जो सुराख है नीचे वहाँ पे उनको लगाएं, तो वो आहिस्ता आहिस्ता से घुस जाएंगे। सब के सब एक दफ़ा घुसना जो है बिल्कुल इम्पॉसिबल सा है। तो अगर आप उनको एक एक करके और आहिस्ता आहिस्ता दबाएंगे तो फिर वो अपनी जगह पे बैठ जाएंगे। उसके बाद जिसके जी बोल्ट्स हैं, बस 2 ही बोल्ट्स हैं, उनको लगाएंगे। लेकिन ये ख्याल कर लेना चाहिए कि कोई भी फ्यूल इंजेक्टर जो है वो टेढ़ा ना लगा हो या काफ़ी फोर्स से ना लगा हुआ कि उसकी रबड़ जो है वो टेढ़ी ना हो, सही अपनी जगह पे बैठे हुए हों। तो मैं इस तरह इनको अब लगा के तो उसके बाद इनको हिला कर भी आप देख सकते हैं। बिल्कुल जब इनका जो बोल्ट्स हैं 12 नंबर की, इनको टाइट भी कर देंगे, तो टाइट करने के बाद भी आप फ्यूल इंजेक्टरों को हिलाएं, अपनी जगह पे घुमाएंगे तो वो बिल्कुल हरकत करेंगे। तो लगाने के बाद उनको चेक कर लेना चाहिए। तो उसके बाद ही फिर उसकी जो बाकी पार्ट्स हैं या वायर वगैरह वो लगानी चाहिए। अब जी हम इसकी वायर जो है वो लगाते हैं वापस। वो आपने देखी है कि जी इसके 4 ही स्विच हैं, क्लैंप हैं, 4 फ्यूल इंजेक्टर हैं, तो उनके 4 ही हैं और उसके बाद ही बस कोई और इसमें स्विच नहीं है, तो वो हमने इसकी लगा दी है। अब जी हम देखते हैं, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। हाँ तो जी गाड़ी स्टार्ट हुई है लेकिन मिसिंग कर रही है फ़िलहाल। आरपीएम जो है वो बहुत हाई है इसका, तो देखते हैं अभी डाउन होता है कि नहीं। वैसे बहुत ही तेज़ है, इतना तेज़ होता तो नहीं है। इसको बंद करके दोबारा स्टार्ट करते हैं। इंजन आरपीएम अभी भी इसी तरह तेज़ है, जो कि नॉर्मल नहीं है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। तो अभी मैं ये आपको अंदर से भी दिखाता हूँ कि आप ये ना सोचें कि अंदर से मैं ख़ुद एक्सीलेटर दे रहा हूँ तो इसलिए ये इस तरह तेज़ है। तो ये देखें जी, फ्यूल प्रेशर जो है वो बिल्कुल ओके है। और अभी हम अंदर की तरफ से ये देखें, अंदर कोई भी नहीं है और इसका आरपीएम देखिए आप, बिल्कुल 2000 से भी ऊपर है या 2000 से नीचे हो गया। अब ये देखें, अभी दोबारा से स्टार्ट करते हैं और ये देखें जी आरपीएम कहाँ पर पहुँच रहा है।
बिल्कुल एक्सीलेटर नहीं मैंने दिया है, कोई टच नहीं किया उसको, और आरपीएम देखिए आप कितना ज़्यादा है। अब जी हम लेकिन वो पहले वाला जो मसला था वो तो ख़त्म हो चुका है, गाड़ी हमारी सही स्टार्ट हो रही है अब, लेकिन मिसिंग भी नहीं है, लेकिन आरपीएम जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ है। ये देखें एक्सीलेटर देने से नीचे आता है लेकिन फिर ऊपर अप भी हो जाता है। अगर गाड़ी ठंडी हालत में है तो फिर भी इतना ज़्यादा नहीं होता है, कम होना चाहिए। तो अब हम इसको देखते हैं, चेक करते हैं क्या करना है। तो सबसे पहले जी अब मैं इसका जो बैटरी की ये तार है नेगेटिव साइड की वो मैंने उतारी है, और इसको 1 या 1.5 मिनट तक मैं उतार के रखूँगा। उसके बाद ये अब हम इसको दोबारा लगा रहे हैं। तो अब दोबारा स्टार्ट करेंगे गाड़ी को, तो उम्मीद करता हूँ मैं कि इंशाल्लाह ये इसका मसला हल हो गया होगा। अगर इस तरह भी नहीं होता है तो बैटरी की तार को हटाकर आप इसकी जो थ्रॉटल बॉडी है उसको साफ़ करें। उसको साफ़ करने के बाद दोबारा तार को लगाकर स्टार्ट करें तो फिर भी ठीक हो जाएगा। लेकिन अब हम इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या नतीजा है। हाँ तो दोस्तों देखें गाड़ी की स्टार्टिंग बिल्कुल ओके हो गई है, आरपीएम भी अब बिल्कुल सही है, बिल्कुल उसी कंडीशन में है गाड़ी जिसमें थी। वो बैटरी की तार उतारने से इसका जो टाइम है इसकी घड़ी का वो ख़राब हो गया। बाकी बिल्कुल जी आरपीएम हमारा ओके हो गया। ये देखें बिल्कुल आम जिस तरह सही गाड़ी को होना चाहिए वही इसकी कंडीशन हो गई है। अब उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरा ये काफ़ी सालों का एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ एक वीडियो की शक्ल में शेयर कर देता हूँ, जो कि आपकी मदद के लिए कि आप यहाँ से देखकर अपनी गाड़ी का काम आसानी से कर सकते हैं और समझ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें कि आपको वीडियो कैसी लगी है। और मज़ीद अगर आप कोई वीडियो चाहते हैं, किसी भी बात के बारे में पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई किया जाएगा। अगर मुझे वीडियो बनाकर आपको बताना पड़ा तो मैं वीडियो बनाकर भी आपको बता दूँगा। तो अब जी हम इस वीडियो में फ्यूल की इसकी जो गेज है इसको हटाते हैं, क्योंकि गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो गई है। इसको हटाने के बाद इसको हम रोड पर टेस्ट करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है मैं बनाता रहता हूँ। तो जी गाड़ी की स्टार्टिंग आपने देखी है, गाड़ी की स्टार्टिंग पहले कैसी थी और अब कैसी है, बिल्कुल ओके हो गई है स्टार्टिंग, और इंजन में कोई मिसिंग या कोई वाइब्रेशन भी नहीं है। तो जी काम हमारा इस तरह जो है मुकम्मल हो चुका है। अब हम गाड़ी को रोड पर टेस्ट करते हैं। अगर इस तरह सही है तो रोड पर भी टेस्ट होगी। इसी तरह गाड़ी का पता चल जाता है उसकी जगह पे ही उसको एक्सीलेटर देने से, क्योंकि पहले तो आपको ने देखा है कि किस तरह गाड़ी मिसिंग कर रही थी और इंजन स्टार्ट भी नहीं हो रहा था। इस तरह का मसला किसी भी पेट्रोल गाड़ी में हो, वो ज़रूरी नहीं है कि टोयोटा की हो, तो उसमें तकरीबन इसी तरह यही मसला होता है। या तो फ्यूल पंप जो है उसका वो ख़राब हो सकता है, या फ्यूल इंजेक्टर ख़राब हो सकते हैं, स्पार्क प्लग ख़राब हो सकते हैं, इग्निशन कोयलें ख़राब हो सकती हैं। और इन सब के बाद अगर इंजन का जो प्रेशर है, पिस्टन है, वो भी ख़राब हो तो भी इंजन इसी तरह मिसिंग करता है। तो दोस्तों गाड़ी हमारी अब बिल्कुल ओके है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर करें। उम्मीद करता हूं कि वीडियो से आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।